क्या आपको भी खर्राटे आते हैं रात में? क्या आपकी वजह से बाकी लोगों की नींद भी खराब है? पर क्या आपको ये पता है कि स्नोरिंग आपके लिए जानलेवा हो सकती है? यस, स्नोरिंग यानी ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया कुछ केसेस में जानलेवा भी हो सकता है। सी, हर तरह की स्नोरिंग स्लीप एपनिया नहीं होती है। तो अगर आपको लगता है कि आपकी स्नोरिंग, आप रात में उठते हैं और सांस नहीं ले पाते हैं, या रात में 2 से 3 बार से ज़्यादा नींद खुलती है जस्ट बिकॉज ऑफ स्नोरिंग, तो प्लीज़ एक ENT स्पेशलिस्ट को ज़रूर कंसल्ट करिए और एक पॉलीसोमनोग्राफी यानी कि स्लीप स्टडी ज़रूर कराएं, बिकॉज एवरी लाइफ इज स्पेशल, राइट? थैंक यू सो मच।